अगर आधी रात को छत पर किसी के चलने की आवाज सुनाई दे तो घबराना मत, क्योंकि यह आवाज नहीं, एक संकेत है। और अगर बचना चाहते हो तो इन 5 बातों को भूलना मत। नंबर 1, रात 12:30 बजे से 3 बजे के बीच अगर छत पर धीरे धीरे कदमों की आहट सुनाई दे तो खिड़की भूल कर भी मत खोलना, क्योंकि जो ऊपर है वो नीचे आने का रास्ता ढूंढ रहा है। नंबर 2, अगर अचानक पंखे की स्पीड अपने आप कम हो जाए या लाइट झिलमिलाने लगे तो आईने में मत देखना, क्योंकि उस वक्त आईने में तुम अकेले नहीं होते। नंबर 3, अगर छत से कुछ गिरने की आवाज आए लेकिन नीचे कुछ भी ना मिले तो छत पर मत चढ़ना, क्योंकि हर सीढ़ी पर कोई आत्मा चाहता है कि तुम ऊपर आओ और उसका हिस्सा बन जाओ। नंबर 4, अगर कोई तुम्हारा नाम धीरे धीरे पुकारे और आवाज छत से आए तो जवाब मत देना। अगर तुमने एक बार भी हां कहा तो समझ लेना उसने तुम्हारी पहचान कर ली। नंबर 5 और सबसे खतरनाक, अगर पूरी रात आवाजें आती